नाज़रीन, क्या कभी आप ऐसी सूरत-ए-हाल में फंसे हैं जहां आप किसी अहम मीटिंग में हों, खाना खा रहे हों या पुरसुकून नींद सो रहे हों और अचानक हिचकी का वो तकलीफदेह सिलसिला शुरू हो जाए जो रुकने का नाम ना ले। हिचकी एक ऐसा अमल है जो इंसान को न सिर्फ महफिल में शर्मिंदा कर देता है बल्कि जिस्मानी तौर पर बेबस भी कर देता है। ये आपके जिस्म के अंदर कोई पेचीदा और संगीन तिब्बी हालत हो सकती है। मेडिकल साइंस के मुताबिक मुसलसल हिचकी बाज़ औक़ात गुर्दों के फ़ेल होने, मैदे के अल्सर या दिमागी रसूली की इब्तदाई अलामात हो सकती हैं, जिसे अक्सर लोग महज़ एक मामूली बात समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं न सिर्फ इसके पीछे छुपे खतरनाक हक़ाइक़ बताऊंगा, बल्कि बतौर होम्योपैथिक मालिज आपको वो गोल्डन होम्योपैथिक मेडिसिन और एक ऐसी खुफिया वर्जिश भी बताऊंगा जिसके सिर्फ एक बार के इस्तेमाल से बरसों पुरानी जिद्दी हिचकी भी सेकंड्स में गायब हो जाएगी। इसलिए वीडियो का कोई भी हिस्सा मिस मत कीजिए, क्योंकि आखिर में बताया गया लाइफस्टाइल सीक्रेट आपकी जिंदगी बदल सकता है। दोस्तों, ये अमल तब शुरू होता है जब हमारे सीने और पेट के दरमियान में मौजूद एक अहम पट्टा, जिसे डायाफ्राम कहते हैं, अचानक और गैर इरादी तौर पर सिकुड़ने लगता है, जिसके नतीजे में हमारे गले में मौजूद आवाज़ की तहें यानी वोकल कॉर्ड तेजी से बंद होती हैं और वो मखसूस हुक की आवाज़ पैदा होती है। होम्योपैथिक फिलासफी के मुताबिक ये एक उजलाती खिंचाव है जो असाबी निज़ाम की गहरी कमजोरी या मियाज़मेटिक बिगाड़ को ज़ाहिर करता है। खास तौर पर जब सोरा और साइकोटिक मियाज़म जिस्म में मुतहर्रिक हों तो असाब में इस तरह की बेतरतीबी पैदा हो जाती है जो हिचकी की शक्ल में ज़ाहिर होती है। पैथोलॉजी की रूह से जब आप बहुत तेजी से खाना खाते हैं या तेज मिर्च मसाले वाली चीजें खाते हैं तो मैदा गैर मामूली तौर पर फूल जाता है, जो बराह रास्त वेगस नर्व पर दबाव डालता है और यही वो मकाम है जहां से असाबी सोजिश शुरू होती है जो हिचकी को जन्म देती है। दुरुस्त तशखीस के लिए मरीज को चाहिए कि वो कुछ बुनियादी लेबॉरेटरी टेस्ट भी लाजमी करवाए, जिनमें CBC, ताकि जिस्म में छुपे हुए इन्फेक्शन का पता चल सके। इसके अलावा चेस्ट का एक्सरे या ज़रूरत पड़ने पर MRI भी करवाया जा सकता है, ताकि ये देखा जा सके कि कहीं सीने या गर्दन के असाब पर कोई रसूली या हड्डी का दबाव तो नहीं है जो इस वेगस नर्व को मुसलसल उकसा रहा है। एक आम मरीज की रोजमर्रा जिंदगी उस वक्त अजीरन हो जाती है जब हिचकी का दौरा उसे कई घंटों तक सोने नहीं देता, सीने के पट्टों में शदीद दर्द पैदा करता है और मैदे की तेजाबियत को हलक तक ले आता है। ये कैफियत तब ज्यादा संगीन होती है जब मरीज खाने के बाद बहुत ज्यादा ठंडा पानी पी लेता है या ज़हनी दबाव की वजह से उसकी सांस लेने के कुदरती निज़ाम में बेतरतीबी आ जाती है। होम्योपैथी में इसकी का इलाज अलामात की बारीकियों को समझ कर किया जाता है और मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस में मैग्नीशिया फास्ट 6x सबसे मौसर तरीन दवा साबित हुई है। इसके इस्तेमाल का दुरुस्त तरीका यह है कि 5-5 गोलियां आधे कप नीम गर्म पानी में हल करके हर 10 मिनट बाद लें जब तक हिचकी रुक न जाए, क्योंकि ये दवा पट्टों के खिंचाव को फौरी खत्म करती है और हिचकी को रोकती है। अगर हिचकी का तलक बराह रास्त मैदे की खराबी या बदहजमी से हो तो नक्स ओमेगा 30 के 2 कतरे रात को सोते वक्त बराह रास्त जुबान पर लेना निहायत जरूरी है, क्योंकि यह मैदे के निज़ाम को रीसेट कर देता है। वो मरीज जिन्हें जज्बाती सदमे या हिस्ट्रिया की वजह से हिचकी लगी हो, उनके लिए इग्निशिया 30 के 2 कतरे सुबह और 2 शाम बेहद मुफीद हैं। ऐसी शदीद हिचकी जो किसी भी तरीके से ना रुक रही हो, उसके लिए साइकुटा 30 के 2 कतरे दिन में 3 मरतबा डायरेक्ट जुबान पर टपकाने से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। रिकवरी की रफ्तार को दोगुना करने के लिए कुछ मावन सरगर्मियां भी बहुत जरूरी हैं, जैसा कि डीप ब्रीथिंग यानी एक लंबा सांस अंदर लेकर उसे 20 सेकंड तक फेफड़ों में रोक कर रखें, जिससे खून में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार बढ़ती है और डायाफ्राम को सुकून मिलता है। इसके अलावा बर्फ जैसा ठंडा पानी छोटे छोटे घोंट भरकर पीना। दोस्तों, आप या आपके खानदान में या आपको कोई दोस्त जिसकी जैसी परेशानी में मुब्तला है तो आप कमेंट्स में इलामात लिखें। मैं कोशिश करूंगा कि आपको आपकी इलामात के मुताबिक दुआ तजवीज़ करूं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का खास ख्याल रखिए। अगली वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।